हमने अपनी नस्लों को बारहा ये सुनाया कि हुजूर गौसे पाक जंगल के पत्ते खा के जिंदगी गुजारा करते थे, घास फूस खा करके जिंदगी गुजारा करते थे। लेकिन हमने अपने बच्चों को यह कभी नहीं बताया कि बेटा वो जुब्बे इतने खूबसूरत पहनते थे कि दुनिया उसे देख करके उसका ईमान खराब हो जाता था। चोरी करने की लोग साजिशें करने लगते थे कि कहां मौका मिले इनका जुब्बा चुरा लें। इतने खूबसूरत वो लिबास पहनते थे।